बाजे अच्छी तरह से बांध दिए? हाँ भाई। अब चल के इसकी वाट लगा देंगे। पागल हो, गाड़ी और बाइक के पीछे बाजे बांध दिए। पागल था नहीं, उसने कर दिया। किसने? सुनो फिर। लगता है 14 अगस्त आ गई। पता नहीं लोगों को क्या हो गया। भाई बात सुनना। जी भाई। शक्ल से तो आप मुझे पढ़े लिखे शरीफ लगते हैं। लगता नहीं, शरीफ हूँ। तो फिर ये बाजा बजा के लोगों को आप तंग क्यों कर रहे हैं? हर बंदा यहाँ पे परेशान है। किसी को घर की टेंशन, किसी को पैसे की टेंशन, किसी को कारोबार की टेंशन। आप ये बाजा बजा के ऊपर से उनको ज्यादा परेशान कर रहे हैं। तंग किसी को ना करें भैया। ठीक है भाई, आइंदा ऐसा नहीं होगा। शुक्रिया। ये होती है परवरिश। कैसे बात मान ली। Oh no! पैसा बहुत है अपन के पास। तू जानता है इस वक्त अपन बुर्ज खलीफा पे बैठ के डिनर कर रहे हैं। तू तो मेरे बारे में कुछ क्या हुआ, क्यों परेशान हो? यार इस बाजे वाले ने तो जीना हराम कर दिया। चल बेटे, आज इसकी वाट लगाते हैं। इसने तो पूरे मोहल्ले का जीना हराम कर दिया। चलो साथ चलकर इसकी वाट लगाते हैं। ओए जाके एक्सीलेटर दे। अब जरा इसे बाइक का मजा चखाते हैं। भाई ऐसा नहीं करूँगा भाई। अबे रेस दे। भाई माफ कर दो, ऐसा नहीं करूँगा। बंद कर दो। मजा आया? मजा कार के पर्दे फट गए। हमारे भी फट चुके हैं। भाई आजादी का दिन था, इसलिए बाजा बजा रहा था। यार हम ये नहीं कहते कि आजादी ना मनाओ, आजादी मनाओ। ये क्या होता है हर एक के कान में जाके पू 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 पू। दूर जाके मौज मस्ती करो ना। जो बेचारा परेशान है, टेंशन में है, उसे तंग ना करो। गलियों में सारा दिन तुम लोग पा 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 क्या ड्रामा बना रखा है यार। भाई माफ कर दो, ऐसा नहीं हो। हाँ जा घर दफा हो जा।